गंदा है उससे ज़्यादा ध्यान नहीं देना। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूँ सब होंगे बहुत ज़्यादा खैरियत से। दोस्तों आज की जो वीडियो है ना वो ज़रा समझने वाली है कि एक नया चैनल है वर्ल्ड इनसाइड का। मेरे बहुत ही मेरे दोस्त का कज़न कह सकते हैं उसको, कुछ भी उसका चैनल है और न्यू चैनल है, तो वो कह रहे ज़रा प्रमोट हो जाए चैनल, ठीक है, पैसे वगैरह उसके पास ठीक है। तो वो मैंने उसको कहा चलो यार लोगों को खुश करते हैं, हम एक गिव अवे करते हैं, ठीक है। गिव अवे करने से शुरू में ज़रा चैनल जो है वो ज़रा इस तरह ऊपर पुश हो जाता है थोड़ा सा। तो उसके तो यार भी सब्सक्राइबर मतलब कि बहुत थोड़े से हैं, 10-15 होंगे, बल्कि बहुत कम है सब्सक्राइबर। तो उसने कहा कि मैं अपने चैनल से ना इस जो हेडफोन्स हैं इनका गिव अवे कर दूँ। मैंने कहा यार गिव अवे कर देता हूँ, साथ यार मैं रिव्यू भी कर देता हूँ, ठीक है। तो टोटल जो बात है मुझे उम्मीद है आप लोग समझ गए होंगे, ठीक है। तो रिव्यू इसका मैं कर रहा हूँ, ठीक है, लेकिन जो कमेंट करना है आपने इसको जीतने के लिए वो उसके चैनल पे जाके करना है। वर्ल्ड इनसाइड का चैनल का और जो वीडियो का लिंक होगा उसके चैनल का वो मैं नीचे आपको दे दूंगा। इन्फॉर्मेटिव वीडियो होती हैं, काफ़ी ज़्यादा अच्छा चैनल है, आप जाके वहाँ पर सब्सक्राइब कर सकते हैं और वहाँ जाके आपने प्यारा कमेंट करना है कि हम एक्सप्लोर टेक्नोलॉजी की तरफ से आए हैं और हमने आपको कमेंट किया है, तो कोशिश करें कि आप ये हेडफोन उनसे जाके जीत सकें, ठीक है। तो उम्मीद है यार वैसे अब तक आपको जो बात है वो सारी को समझ आ गई होगी। और स्टूडियो में जैसे यार मैंने बताया कि ध्यान नहीं देना क्योंकि गंदा हुआ, गर्मी बहुत होती है, आने का दिल नहीं करता मेरा। तो P-47 के नाम से ये हेडफोन है, बहुत ज़्यादा पायेदार। और वैसे अगर उनके प्राइस की बात करूँ तो सिर्फ 1000 रुपीज़ है। वैसे अगर आप गिव अवे नहीं भी जीत पाते तो आप ये इजीली बाय कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा मतलब कि अच्छा सा गुड लुकिंग हेडफोन है। तो मैंने कहा चलो अपने दोस्तों को ये दिखा दिया जाए। तो इसका जो रिव्यू है P-47 का वो भी शुरू करते हैं। तो ये रहे दोस्तों उसके जो हेडफोन्स हैं और इसको मैं खोल लेता हूँ। P-47 के नाम से ये हेडफोन्स जो हैं वो हमें यहाँ पर देखने को मिलते हैं और ब्लैक कलर में हैं, जो बहुत ज़्यादा डिसेंट लुक प्रोवाइड करते हैं। बॉक्स इसका बहुत ज़्यादा सिमिलर सा मतलब कि सिंपल सा है। P-47 के नाम से 5.0 का ब्लूटूथ जो इसकी रेंज है वो हमें देखने को मिलती है और ये फोल्डेबल हैं, जो मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छी बात लगती है। इनको पहले खोल लेते हैं और जो बॉक्स है वो अलग हो चुका है और एक वाइट बॉक्स की पैकेजिंग में हमें जो अपने हेडफोन्स हैं वो देखने को मिलते हैं। तो मैं इसको भी खोल लेता हूँ। तो दोस्तों ये रहे हमारे हेडफोन्स, एक शॉपर में है और इसमें हमें और देखने को कुछ नहीं मिलता। तो फिलहाल जो अपने हेडफोन्स हैं इनको निकाल लिया जाए। तो ये रहे हमारे हेडफोन्स, मैं पहले इनको अनफोल्ड कर लेता हूँ और काफ़ी टक टक की आवाज़ है जो अच्छी लगती है और ये थोड़े बहुत एडजस्टेबल भी हैं, आप इनको एडजस्ट कर सकते हैं अपने सर वगैरह के हिसाब से। तो ओवरऑल यार चीज़ भी पायेदार है, प्लास्टिक में सारी बॉडी है और एक शाइनी सा जो लुक है मैट फिनिशिंग में वो हमें यहाँ पर प्रोवाइड हो रहा है। और इसके अगर इनकी बात करूँ फोम की तो वो बहुत ज़्यादा नरम से हैं। अब कुछ स्पेसिफिकेशंस की बात कर लूँ तो यहाँ पर हमें मैं आपको दिखा सकूँ तो यहाँ पर हमें एक माइक्रो SD कार्ड देखने को मिल जाता है। आप MP3 का तो भी इस्तेमाल कर सकते हैं, इसमें FM रेडियो भी है। और नीचे की अगर बात करूँ तो यहाँ पर हमें देखने को मिलती है माइक्रो USB केबल, जो आम मोबाइल्स को लगती है, आप उससे चार्ज कर सकते हैं। नीचे की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर हमें देखने को मिलती है एक ऑक्स केबल, जिसके मदद से मतलब कि अगर आप इनकी चार्जिंग ख़त्म हो जाती है तो आप डायरेक्ट ऑक्स के साथ अपने मोबाइल से भी कनेक्ट कर सकते हैं। जो ओवरऑल जो मुझे चीज़ है वो बहुत ज़्यादा अच्छी लगी। और अगर इसकी और मैं बात करूँ तो यहाँ पर एक छोटा सा एक पम्फलेट है और साथ हमें एक केबल देखने को मिल जाती है। जो पिछली दफ़ा थे उसके पास हमें कोई भी केबल जो है वो देखने को नहीं मिलती। फ़िलहाल इनका जो व्यू है वो किस तरह का लगता है वो मैं आपको दिखाता हूँ। तो दोस्तों आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि मैंने तो भी शलवार कमीज पहनी हुई है। बहुत सारे लोग पूछते हैं कि मैं शलवार कमीज क्यों पहनता हूँ यार, गर्मी होती है, जब मैं पैंट शर्ट पहनता हूँ उस दिन मैं वीडियो नहीं बना पाता, तो ये मसला होता है। और आप देख सकते हैं कि इसकी जो लुक है वो बहुत ज़्यादा अच्छी लग रही है और मैं आपको पहन के भी दिखाता हूँ। अभी जो मैंने जल्दी में पहन ली है और यार लेकिन इनकी जो फिटिंग है ना वो बिल्कुल मतलब कान में फिट सी हो गई है। बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त सी जो है इनकी फिटिंग जो है वो मुझे लग रही है। और इनका मेरे ख्याल से जो रिव्यू है वो अब पूरा हो चुका है। अब आगे से काम आप लोगों का बनता है कि आप उनको जाके कमेंट करें। तो यार अगर आपको जो वीडियो है ये अच्छी लगी हो तो यार आप इसको लाइक कर सकते हैं और जल्दी से जाएं यार उसके चैनल पे, आप वहाँ पर जाकर सब्सक्राइब करें उसके चैनल को। बेशक इस दफ़ा यार मेरा चैनल सब्सक्राइब ना भी करना कोई नया बंदा है, लेकिन उसके चैनल को जाके यार सब्सक्राइब ज़रूर से करें। और वक्त तक मिलते हैं किसी न्यू टॉपिक के साथ नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।